अंतरिक्ष की इस अनंत गहराई में न जाने ऐसे कितने रहस्य छिपे हुए हैं जिनका वास्तविक मतलब क्या है यह हमें आज तक नहीं पता चल पाया। और वैज्ञानिकों के होश तो तब उड़ जाते हैं जब ऐसे ही कोई रहस्यमय सिग्नल दूर अंतरिक्ष से हमारी पृथ्वी तक आती हो और उनका रहस्य कभी सुलझ ही ना पाया। आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ रहस्यमय सिग्नल्स के बारे में बात करेंगे और उनकी आवाज़ आपको सुनाएंगे जिसका रहस्य आज तक एक रहस्य बनकर रह गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको 5 ऐसे रहस्यमय सिग्नल्स के बारे में बताएंगे जो कि दूर अंतरिक्ष से हमारी पृथ्वी तक आई हो, जिसका वास्तविक मतलब क्या था वैज्ञानिकों को आज तक नहीं पता चल पाया। इनमें से कुछ ऐसे सिग्नल्स भी हैं जो कि हमारी पृथ्वी पर ही रिकॉर्ड की गई, लेकिन इनका रहस्य वैज्ञानिकों को आज भी लगता है कि शायद ये किसी दूसरी दुनिया का सिग्नल हो या फिर हमारे लिए एलियन का कोई संकेत, क्योंकि ये सिग्नल्स है ही इतने वियर्ड और अजीब जिनका वास्तविक मतलब तो हमारे मॉडर्न साइंस के पास भी नहीं है। साल था 1977 जब लंदन के कुछ स्पेस रिसर्च टीम दूर अंतरिक्ष से आ रही कुछ सिग्नल्स और ग्रेविटेशनल वेव्स का अध्ययन कर रहे थे। तभी उनके रिकॉर्डर में एक ऐसी सिग्नल रिकॉर्ड की गई जो कि सबको हैरान कर दिया। जब वैज्ञानिकों ने इस रिकॉर्ड की गई सिग्नल को पहली बार सुना तो उन्हें लगा ये कोई टेक्निकल इशू या फिर कोई एरर हो सकता है, लेकिन जब दोबारा से इस पर रिसर्च शुरू की गई तब इसका नतीजा जो सामने आया सबको हैरान कर दिया, क्योंकि वैज्ञानिकों का ये मानना था कि ये ना तो कोई एरर है और ना ही कोई टेक्निकल इशू, क्योंकि हमारे सिस्टम में कोई भी ऐसी खराबी नहीं थी और इसमें जो वॉइस थी वो ना तो किसी मशीन की थी और ना ही किसी ऐसी चीज़ की जो कि हमारे अर्थ से रिलेट करती हो। वैज्ञानिकों का मानना था कि ये दूर किसी अंतरिक्ष से आई एलियन सिग्नल हो सकती है या फिर कोई दूसरी दुनिया का संकेत। आप इस सिग्नल को सुनकर हमें ज़रूर बताना क्या यह किसी एलियन का सिग्नल है या किसी दूसरी दुनिया का संकेत। मई 1961 एक रेडियो ऑपरेटर्स की टीम हमेशा की तरह अपना रोज़ का काम कर रही थी। तभी उन्हें कोई एक अनजान सिग्नल एक अजीब फ्रीक्वेंसी पर आती हुई मिली। जब उन्होंने इस फ्रीक्वेंसी को कैच किया तो उनके रिकॉर्डर में कुछ अजीब ही रिकॉर्ड हो गया। उन रेडियो ऑपरेटर्स द्वारा रिकॉर्ड की गई सिग्नल में एक वोमेन की आवाज़ साफ साफ सुननी जा सकती थी जो कि हमें हेल्प हेल्प कह रही थी। लेकिन इस सिग्नल को लेकर नासा की जो खुलासा थी वो सबको हैरान कर दिया, क्योंकि नासा का कहना था कि उन्होंने अभी तक एक भी ऐसा मिशन नहीं भेजा जिसमें अंतरिक्ष में कोई वोमेन सर्वाइवर हो, और अगर अंतरिक्ष में किसी वोमेन को नहीं भेजा गया तो फिर ये वॉइस किसकी थी? क्या ये रहस्यमय सिग्नल किसी एलियन ने हमारे लिए भेजी थी जो कि हमसे मदद चाहती हो, यह आज तक एक रहस्य बनकर रह गया है। जॉर्डन नामक एक म्यूजिशियन जिसे म्यूजिक का काफ़ी शौक था, वह हर रोज़ की तरह अपने रूम के सारे खिड़की दरवाजे लॉक करता है और अपने फ़ोन को चार्जिंग पर रख के सोने चला जाता है। अगली सुबह जैसे ही उसकी नींद खुलती है वो पूरी तरह से अचंभे में चला जाता है, क्योंकि उसके रूम के सारे खिड़की ओपन थे और जैसे ही वो चार्जिंग से अपने फ़ोन को निकालने जाता है वो देखता है उसका फ़ोन पहले से ही अनलॉक है और उसके रिकॉर्डिंग में एक न्यू फाइल क्रिएट हो चुकी थी। जब उसने उसे ओपन किया तो उसमें एक छोटा सा 6 सेकंड का ऑडियो था। सवाल ये उठता है कि अगर रूम के सारे खिड़की दरवाजे बंद थे तो फिर ये ऑडियो कहाँ से आया? इस ऑडियो में बहुत ही अजीब साउंड थी जो कि शायद हमारी धरती से रिलेट भी ना करती हो। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है ये कोई एलियन सिग्नल हो जो जॉर्डन के माध्यम से हमें कुछ बताना चाहती हो, लेकिन असल सच्चाई क्या थी यह आज तक एक रहस्य बनकर रह गया है। उड़न उड़ा के मेंटल हॉस्पिटल में कुछ रिसर्चर्स रिसर्च करने गए थे। तभी उनके सिस्टम में एक अजीब ऑडियो कैप्चर होने लगा। पहले तो उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन जब उन्होंने इस रिकॉर्डिंग को सुना तो उन सभी के होश उड़ गए। रिकॉर्ड की गई इस ऑडियो में साफ साफ एक वोमेन की आवाज़ सुनाई दे रही थी, लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर उस सुनसान वीरान पड़े मेंटल हॉस्पिटल में रिसर्चर्स के अलावा कोई नहीं था तो फिर ये साउंड किसकी थी? नेगेटिव एनर्जी जैसे कई सारे सवाल वैज्ञानिकों के मन में उठते हैं, लेकिन इसकी असल सच्चाई कोई नहीं जानता। आप इस ऑडियो को सुन सकते हो।